आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं दुनिया के सबसे पहले टाइपराइटर कीबोर्ड के बारे में जिसको बनाया था क्रिस्टोफर क्रिस्टोफर लैथम सोल्स ने 1868 ईस्वी में इन्होंने बनाया था इस कीबोर्ड को। ठीक है। और सबसे पहला जो ये टाइपराइटर कीबोर्ड था तो सोल्स ने अपने हाथ से ही मतलब अपने खुद से ही उन्होंने सबसे पहला जो टाइप किया था मैटर वो एक अनुबंध था जो किसी शहर के नियंत्रण के लिए लिखा गया था। ठीक है। तो आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि किसने और कब कीबोर्ड का आविष्कार किया।